नमस्कार, आप देख रहे हैं एलपी न्यूज और मैं हूं आपके साथ स्नेहा तिवारी। नेपाल के पहाड़ी इलाकों और भारत के तराई क्षेत्रों में लगातार हो रही बारिश की वजह से सभी नदियां उफान के ऊपर हैं। महाराजगंज जनपद में गंडक, प्यास और चंदन नदी खतरे के निशान के ऊपर चली गई हैं। नेपाल के पहाड़ी इलाकों और भारत के तराई क्षेत्रों में लगातार हो रही बारिश से नेपाल से बहकर आने वाली महाराजगंज जनपद में लगभग सभी नदियां उफान पर हैं। वहीं गंडक, प्यास और चंदन नदी खतरे के निशान के ऊपर है। जनपद के टिटूवाड़ी थाना क्षेत्र में स्थित पिछले कई दिनों से भारी बरसात में भरवाइया नाले का टूटा तट ग्राम चटिया और लक्ष्मीपुर के बीच जो बांधा गया था वो फिर से टूट गया है, जिससे लक्ष्मीपुर गांव में बाढ़ का पानी घुस गया है। वहीं गांव में स्थित पुलिस चौकी में 150 फीट पानी भर गया है, जिससे ग्रामीण और पुलिस कर्मियों को भारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है और चौकी के जवान दूसरी जगह शिफ्ट होने के लिए मजबूर हो गए हैं। वहीं लगातार बारिश से सदर कोतवाली में भी बारिश का पानी घुस गया है। वहीं पुलिस कर्मियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। जिलाधिकारी ने बताया कि भारी बरसात से कई नदियां खतरे के निशान के ऊपर बह रही हैं। वहीं कई नदियां खतरे के निशान के आसपास हैं। सभी अधिकारियों को निगरानी रखने के निर्देश दिए गए हैं। जहां पर आबादी में पानी घुसने की आशंका दिखाई देगी, वहां पर नाव और राहत की व्यवस्था तत्काल कराई जाएगी। आप लोग जैसा देख रहे हैं कि पिछले 3-4 दिन से बारिश हो रही है, उसमें महाव 4 जगह से टूटा है और वहाँ पे विष्णुपुरा में 1 जगह, 2 जगह खैरवा दुबे में और 1 जगह हमहुआ में। इसके अलावा जो गंडक नदी है उसमें जलस्तर हमारा नेपाल के क्षेत्र में नारायणी के रूप में जाना जाता है। वहाँ पे 4 लाख क्यूसेक से ज़्यादा का पानी अभी प्राप्त हो रहा है और वो खतरे के निशान के आसपास है। इसके अलावा रोहिन नदी जो है अभी खतरे के निशान से नीचे है, लेकिन चूँकि बारिश लगातार हो रही है इसलिए संभावना ये बन रही है कि 1-2 दिन में खतरे के निशान के आसपास आएगी। सभी तटबंधों की रक्षा की जा रही है। चंदन और प्यास नदी के बारे में बताना चाहूँगा कि ये खतरे के निशान से थोड़ा ऊपर बह रहे हैं और सभी तटबंधों पे हमारे अधिकारी मौजूद हैं। सभी क्षेत्रों में हमारे SDM BDOs को बताया गया है कि निगरानी करते रहेंगे। जहाँ से भी अगर आबादी में पानी घुसने की संभावना दिखती है वहाँ पे नाव की व्यवस्था, राहत सामग्री की व्यवस्था तत्काल कराएंगे। खबर में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों के लिए जुड़े रहें ALP न्यूज़ के साथ।